नॉनस्टॉप एंटरटेनमेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चैनल्स। मुझे तो लगा ही नहीं कि तुम आ पाओगी। ऑलरेडी मैनेज है। डोंट आस्क। कॉलेज एजुकेशन तो आपका बहाना बनाना पड़ा। फिर भी डैड वाज रिलक्टेंट। बट समहाउ आई मैनेज्ड टू कन्विंस हिम। ट्रस्ट मी। इट्स अ रियली नाइस प्लेस। रियली? या या। वाओ। इट्स ब्यूटीफुल। हां। आप पता लगा मैं लोनावला और खंडाला क्यों मना कर रहा था? हां? किसकी प्रॉपर्टी है ये? निखिल। कौन? साबी सर निखिल, उसके अंकल की प्रॉपर्टी है। वो लोग कभी कभी यहाँ हॉलीडे पे आते हैं। ये सारी प्रॉपर्टी? नहीं, बस यहीं तक। इस फेंस के आगे कोई और प्रॉपर्टी शुरू होती है, सम कैसाब्लांका एस्टेट्स। वैसे तुम्हारा चॉइस इतना बुरा भी नहीं है ना। कभी कभी डैड के एक्सपेक्टेशन से डर लगता है। यू नो ही वॉज द बेस्ट फुटबॉलर ऑफ हिज टाइम। चर्चिल क्लब के स्ट्राइकर थे वो। पर व्हेन हिज डैड पास्ड अवे, फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी, सब छोड़ के बैंक में जॉब लेना पड़ा। पर the glow on his face when he sees me play. You know, papa ke liye kuch bhi kar sakti ho. I just want to see him happy. I owe him that much. If he hadn't adopted me, I don't know where I'd be. Can I ask you something? Just promise me you won't say no. Kya? Will you please swim with me in that lake? I can't believe that मैं घर में इतना झूठ कहकर
ड्रामा करके तुम जैसे टफर के साथ आई। I'm super tired. Oh, come on, don't be a spoilsport. I'll see you inside, okay? Aja na. Arre, wapis aa. I'll think about it. Why don't you just come fast? You'll miss me. Let us pray. Lord Jesus Christ, by the 3 days you lay in the tomb, you made holy the graves of all who believe in you. And even though their bodies lie in the earth, they trust that they, like you, will rise again. Give our sister Pearl rest in this grave, until that day when you, the resurrection and the life, will raise her up in glory. Then may she see the light of your presence, Lord Jesus, in the kingdom where you live forever and ever. Amen. Since Almighty God called our sister Pearl from this life to Himself, we commit her body to the earth from which it was made. Christ was the first to rise from the dead, and we know that He will raise up our mortal bodies to be like His in glory. We commend our sister Pearl to the Lord. May the Lord receive her into His peace and raise up her body on the last day. This Christmas tree
पे लाइट लगा दें तो ज्यादा अच्छी लगेगी ना। हाँ प्रकाश। Hi John, how's it going? Good. तुम कैसे हो? As usual, cooking up stories. Good morning. अच्छा रिमाइंड करने के लिए फोन किया था। Hi प्रकाश। आज शाम का याद है ना? क्या शाम का क्या? अबे यार आज मेरी वेडिंग एनिवर्सरी है, फिर से भूल गया। ओ अरे नहीं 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 नहीं, याद है मुझे। पता चल रहा है कितना याद है। Look John, इस बार नो टीचिंग। You and Maria have to come. Yeah, we'll try. There's no trying. Come on, यार कितने टाइम से हम लोग नहीं मिले हैं। You guys are coming sharp 8 o'clock. That's it. प्रकाश, कुछ रिश्ते भी अजीब होते हैं। इन दोनों को झगड़ते झगड़ते 25 साल हो गए। एनिवर्सरी है उनकी आज। बुलाया है उन्होंने हमें। मरिया, मुझे लगता है हमें जाना चाहिए। आई थिंक हमें जाना चाहिए। आई रियली थिंक वी शुड गो। Maria, please don't do this to yourself. 2 साल हो गए हैं, घर से बाहर कदम नहीं रखा है तुमने, किसी से मिलती नहीं हो। Come on, let's go over to Prakash. शायद तुम्हारा दिल हल्का हो जाए। रात को सपना आया था, फिर से वही। It was my fault. मेरी गलती थी। I shouldn't have let her go. I'm so sorry. So sorry. कब तक इस तरह रो रो के अपना दिल जलाती रहोगी तुम? It was not your fault. It was not your fault. It was God's will. She's gone. But we're alive. We should be grateful. We're alive. We should have faith in God. Have faith in God and then he treats you like shit. No. Don't say that. Listen, I have to go. मैं 6:30 बजे आऊंगा। 7 o'clock. 7 o'clock, we're leaving. We're going. That's final. Put on a nice dress, okay? Red color or something. Bye. Love you. गुड मॉर्निंग मैम, मिस्टर जॉन डे के लिए कुरियर है। थैंक यू। एक्सक्यूज मी मैडम, एक ग्लास पानी मिलेगा पीने के लिए प्लीज? श्योर। आई एम रियली सॉरी, दिस इज नॉट पॉसिबल। सर सब कुछ पॉसिबल होता है। मार्केट में 2% पे होता है, आप 4% ले लेना। साहब आप हमारे बैंक के पुराने कस्टमर हैं, आपको इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए। सर देखिए सब कुछ आपके हाथ में है, थोड़ा आपका फायदा हो जाएगा। प्लीज लीव, नहीं तो मुझे पुलिस को फोन करना पड़ेगा एंड आई डोंट वांट टू डू दैट। और इस तरह के फ्रॉडुलेंट घटिया प्रपोजल्स मेरे पास मत लाया कीजिएगा प्लीज। हाँ मारिया, तेरी बीवी तेरे घर के बिस्तर पे बंदी पड़ी है, मेरे कब्जे में। What? Who the hell are you? कौन बोल रहे हो तुम? क्या चाहिए तुम्हें? तेरा कोऑपरेशन। सुन,
आदमी आएगा संडे, वो तेरे को बताएगा तुझे क्या करना है। हेलो हेलो हेलो, मुझे मारिया से बात करनी है प्लीज। I'm Sandy. It's time for you to make the call. तुम लोग चले जाओ सब, मैं कुछ काम कर रहा हूं। आई लॉक अप। मिस्टर जॉन डे, काम शुरू करें। करना पड़ेगा मैडम, क्या करें, शक्ल देख लिया ना आपने। तुम्हें ए सी भी साहब, खान साहब का काम क्यों नहीं हुआ अब तक? देखो साहब, आप तो जानते हैं, नया मेयर, अर्बन कमीशन के नए मेंबर्स, नया रिस्क, तो पैसा भी नया मांगता है ना साहब। अपना तो एकदम सिंपल फंडा है साहब, ईमानदारी से घूस खाओ और ईमानदारी से काम करो। वैसे भी कौन से खान साहब के किसे से पैसे जा रहे हैं? अल हुनैन के पास बहुत पैसा है, बुरा मत मानो, अपना साइज बड़ा है, पेट बड़ा है और भूख भी बड़ा है। मेरी सुनो, आपका भी भूख बड़ा हो साहब। बात तो अकलमंदी की है तूने। बिरयानी खाएगा? मैंने तो पहले ही बोला था साहब, अपना साइज बड़ा, पेट बड़ा और भूख भी बड़ा। अरे अरे, ये क्या कर रहे हो, आप नहीं खा रहे हो?
मेरा उपवास है रे गुरुवार का। आप भी क्या। माफ करना खाते वक्त मैं बोलता नहीं हूँ। अब बस फुल हो गया, पेट भर गया। क्या साहब बिरयानी देख के इरादा बदल दिया क्या? खाओ खाओ, ये भी तेरे लिए। अरे नहीं साहब, पेट फुल हो गया। इतनी जल्दी? हाँ, अभी तो बोला था तूने, साइज बड़ा, पेट बड़ा, भूख भी बड़ा। ये मेरे लिए, चल। आपके लिए सिर्फ 2 चम्मच बस। बस 2 और चम्मच एकदम लास्ट। हाँ बस लास्ट 2 और। नहीं साहब भूल हो गया। भोसड़ी के बोला ना, और 2 चम्मच। चल खत्म कर। ज्यादा ऑयल मना है मेरे को। दाल रोटी खाया कर भाग ले, बिरयानी तेरे बस की बात नहीं। अभी अभी आई खबर के मुताबिक कल रात मुंबई शहर के एक कोऑपरेटिव बैंक में चोरी हुई है। इस वक्त पुलिस इसकी छानबीन कर रही है। ज्यादा जानकारी के लिए आइए चलते हैं अपने रिपोर्टर आशुतोष के पास। मुंबई शहर के चेंबूर इलाके में स्थित रॉयल सिटीजन कोऑपरेटिव बैंक में कल रात चोरी हो गई। चोरी कैसे हुई और कब हुई ये किसी को मालूम नहीं है। सूत्रों के अनुसार सुबह जब सुरक्षा कर्मियों ने बैंक का दरवाजा खोला तो वहाँ बैंक मैनेजर और गार्ड को जख्मी हालत में पाया। पुलिस इस मामले की छानबीन कर रही है लेकिन अभी तक कोई सुराग नहीं मिल सका है। जाहिर सी बात, शहर के चोर उचक्के हमेशा की तरह एक बार फिर पुलिस और प्रशासन की आंखों में धूल झोंकने में कामयाब हो गए। इसी सिलसिले में हमने जॉइंट कमिश्नर ऑफ पुलिस सोमेन मिश्रा से बात की तो उन्होंने हमें बताया। I understand. I just want to see her. What has happened to her? Please don't disturb her. What has happened to her? Brain severely damaged her. She's in a state of coma. But the police said it was a minor injury. Please don't touch her. Unhe haath mat lagaiye. Don't disturb her. But वो सुन सकती है, देख सकती है, but she cannot respond. She can hear me. Please don't touch her. Please don't disturb her. Maria. Please, sir. Mr. John, please. I just want to talk. Don't disturb her, please, sir. Aye, sir. Aye, please, Mr. John. Maria. Please, sir, we are trying our best. Maria, I'm here. Sir, please.
Maria, I'm here. Sir, please don't disturb her, please. I'm very sorry, Mr. John. मुझे मालूम है ये सही वक्त नहीं है, बट मुझे आपसे कुछ रूटीन क्वेश्चंस पूछने पड़ेंगे। इस वक्त? I'm sorry. जो रॉबर्स थे उनमें से किसी को भी आपने देखा हो, जिसको भी आपने देखा हो, कोई चीज आपको याद हो, किसी के चेहरे का कुछ निशान, कुछ कट, कुछ मार्क, आपको कोई एविडेंस मिला हो जो हमें मदद कर सके उन लोगों को पकड़ने में, प्लीज। I'm sorry, Mr. John, आप अपने घर नहीं जा सकते। क्यों? क्राइम सीन है, इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, आप सेफ्टी के लिए भी ठीक नहीं है। अच्छा, तुम मैं यहाँ आप यहाँ नहीं रुक सकते हैं, मिस्टर जॉन, आई एम सो सॉरी। आप किसी होटल में चेक इन कर लीजिए, मेरे एक दोस्त का होटल है, मैं आपको वहाँ ले चलता हूँ, बाकी के सवाल भी वहीं चल के पूछ लूंगा आपसे। आई एम सो सॉरी मिस्टर जॉन, प्लीज आइए, प्लीज। तुझे पता है बाहर क्या हो रहा है? नहीं, क्या चल रहा है? तुझे कुछ नहीं पता क्योंकि हमेशा की तरह तू शराब में डूबी हुई है। कितनी बार समझाऊंगा तुझे? बिच, डोंट यू गेट इट? सुबह बैंक से फोन आया था। दे वर सेइंग समथिंग अबाउट अ बैंक रॉबरी। आई डोंट रिमेंबर क्लियरली। I was way too drunk. मैं होश में नहीं थी। I'm sorry. जीना है तो शराब पीना छोड़ दे। क्या करूं मैं जिंदा रह के? पल पल डरती रहो कि सबकी तरह तुम भी मुझे एक दिन छोड़ दोगे। छोड़ के चले जाओगे ना गौतम? नहीं। तुम झूठ बोलते हो, झूठ बोलते हो तुम। Do you love me? फिर से अपनी बकवास शुरू मत कर। Say you love me. You love me, don't you? Just say it once. क्यों बचाया मैंने तुझे उस ड्रग्स कैंप से? जेल में सड़ने के लिए छोड़ देना चाहिए था। You still haven't answered my question. अब मेरी बात ध्यान से सुन। परसों तुझे बैंक जाके अपनी चीजें क्लेम करनी है। तुझे पता है ना ये कैसाब्लांका डॉक्यूमेंट्स हमारे लिए कितने इंपॉर्टेंट हैं? होश में रहे और कुछ लगवा ले यहां पे। वो उस बैंक मैनेजर को भी कुछ खास मालूम नहीं है सर। उसकी बीवी को भी मारने की कोशिश की सालों ने ताकि किसी का हुलिया ना बता सके। बेचारा कचरा बना दिया सर उसकी लाइफ का एकदम। वैसे ही बड़ी मनुष्य जिंदगी है साले की। ये आपका बैंक रॉबरी के केस में कोई खास इंटरेस्ट है सर? कुछ खास नहीं। जब ये बैंक बन रहा था तो मेरी मां ने यहां ईंटें उठाई थी। ईंटें? आप बस रहने दो सर, समझ गए। क्या सर, आपसे पैसे लूंगा?
रंडी के मुंह से मंत्र अच्छा नहीं लगता शिंदे, रख ले। सर मेरा बाप बोलता था पैसा जो होता है ना वो हाथ की मैल होता है, इसलिए मैं जब भी पैसे को छूता हूं तुरंत हाथ साफ कर लेता हूं। Child anymore? Stop this possessiveness. उसे अपनी तरह जीने दो. Come on, don't be selfish. Don't. You go cheer her up. पर तुम जा सकती हो अपने टूर पे या जहाँ भी जाना है तुम्हें. Thank you, thank you, thank you. Oh my God, thank you, daddy. I love you. Thank you so much. ये रहा महालक्ष्मी कॉरपोरेशन के ऑफिस का एड्रेस और उनके ओनर मिस्टर प्रमोद पाठक जी के घर का एड्रेस। वैसे सर पिछले एक साल से इनके अकाउंट में कोई ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है। हम लोगों ने कॉन्टैक्ट करने की कोशिश की पर सर कोई रिस्पांस नहीं मिला। आप तो जानते ही हैं सर, अक्सर लोग इनकम टैक्स बचाने के लिए ऐसा ही करते हैं। सर मुझे तो यही लगता है कि कंपनी बंद हो चुकी है। 6 महीने से घर का किराया नहीं दिया, पता नहीं कहाँ गायब हो गया। तंग आके मैंने उसकी खोली किसी और को दे दी। पर उसकी फैमिली? कौन सी फैमिली, एक बीवी थी वो भी उसके दारू की आदत से छोड़कर चली गई। हाँ एक बेवड़ा दोस्त है उसका, कृष्णन करके, वो शायद कुछ बताए आपको। वो कहाँ मिलेगा? वही मेट्रो बार में पड़ा रहता है साला। कृष्णन, कृष्णन आ जाए तो उसे ये दे दीजिएगा, कहना है कि इस नंबर पे कॉल करें प्लीज। आप कौन है सर? मैं दोस्त हूँ उसका, ओल्ड फ्रेंड। अच्छा कौन? कृष्णन कौन है तू? मेरा नाम माइको। खुद का नाम बताने में इतना सोचना पड़ रहा है तेरे को? बोल क्या है मेरे से काम? मैं प्रमोद पाठक के यहाँ गया था सुबह, पता चला कि वो अब वहां नहीं रहते हैं। उनके लैंडलॉर्ड ने बताया कि आप ही हैं जो उसके ठिकाने के बारे में कुछ बता सकते हैं। क्या मांगता है तेरे को उससे? कुछ रियल एस्टेट की डील करनी है। काफी लोगों को डील करनी है, खोज रहे हैं उसको। 25,000 है, मिलाता है अपन तेरे को 25,000। ओके एक मिनट, 25,000 तेरे को मिलाने का और 25,000 तेरा नाम न बताने का। मंजूर है तो कल वाशी सब्वे पे 50,000 रुपए लेके मिल।
4 बजे। कृष्ण हाँ पैसा लाया हाँ। अजीब लग रहा है, दो अजनबियों के बीच धंधा अजीब होगा। हाँ देख पैसा पूरा है ना। प्रमोद पाठक कहाँ मिलेगा? मर गया 3 महीने पहले। तो मुझसे पैसे क्यों लिए फिर? तुम्हारा मतलब प्रमोद पाठक से या महालक्ष्मी कॉर्पोरेशन से? महालक्ष्मी कॉर्पोरेशन के बारे में तुम्हें कैसे पता? अरे प्रमोद की बेकार की जिंदगी में कुछ इंटरेस्टिंग था तो वो था महालक्ष्मी कॉर्पोरेशन। इस महालक्ष्मी कॉर्पोरेशन के बारे में क्या जानते हो? बड़ी बोगस बोगस कंपनी थी। बोगस? खुद सोचो ना, एक पियक्कड़ प्यून प्रमोद, उसको रातों रात 80 करोड़ की कंपनी का मालिक बना दिया, तो वो बोगस नहीं होगी? मतलब मैं समझा नहीं। सिंपल है, काले कारनामे किसी और ने किए। चेहरा महालक्ष्मी का, बलि का बकरा कौन बना? प्रमोद। अब रातों रात कंपनी बंद हो गई, ताला लग गया, इनकम टैक्स और पुलिस वाले किसके पीछे पड़े। एक रात अचानक मेरे को फोन किया, बोला मेरी जान खतरे में है। मैं बोला मैं क्या करेगा, बोला पैसे चाहिए, पैसे दे मैं ये शहर छोड़ के कायम के लिए चला जाता है गांव। मैं बोला ठीक है। उसको मेट्रो में बुलाया, मेट्रो बार। मैं वेट किया, वो आया ही नहीं। काय को? क्यों? ट्रक के नीचे आ गया। ये महालक्ष्मी कॉर्पोरेशन के पीछे कौन लोग हैं? मुझे नहीं पता, ना प्रमोद को। मैं इतना जरूर कह सकता हूं, जो भी लोग हैं बहुत खतरनाक लोग हैं। इसमें पढ़ने की कोशिश मत कर। क्या है, अगर उनको भनक भी लग गई कि तू उनकी कंपनी के लिए इंक्वायरी कर रहा है, तो तू भी ट्रक के नीचे आ जाए। मेरे को जितना मालूम है मैं तेरे को बता दिया। तू मेरे को पैसा दिया, मैं तेरा बुरा नहीं चाहेगा। अब मैं निकलता है। आज के बाद नहीं मिलेंगे माइकल, मेरे को अपनी जान प्यारी है दोस्त। You know what? तुम बिल्कुल जानवर हो। दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर इंसान ही होता है। और मुझे इस जानवर से प्यार है। मुझे भी। मैं अपने अंदर के जानवर की बात कर रहा था। My mom called up today. क्या कह रही थी? बस पूछ रही थी मैं शादी कब करूंगी, माँ कब बनूंगी। तुमने क्या कहा? कहा कि तुमसे पूछ के बताऊंगी। क्या जवाब दूं? मेरा और इस दुनिया का अजीब रिश्ता है। We both hate each other equally. मैं तो ये जानता भी नहीं कि मेरे माँ बाप हैं कौन। जानता था तो ऑर्फनेज के सिर्फ फादर मैथ्यूज को।
मुझे अपने कमरे में बुलाया। बोला, डोंट वरी माय चाइल्ड, इट विल नॉट हर्ट। छोटा था, कमजोर था, कुछ कर नहीं पाया। कमजोरी दुनिया की सबसे बड़ी बीमारी होती है। पुलिस फोर्स ज्वाइन किया तो पहले दिन उस प्रीस्ट को मिलने गया। मर गया था साला। मुझे मेरे सवालों का जवाब नहीं मिला। तुझे तेरे जवाब कैसे दूं? और मैं इस दुनिया को कुछ देना भी नहीं चाहता, न प्यार न माफी न बच्चा। गौतम साहब, ये मूसा आया था मेरे पास, काफी पूछताछ कर रहा था आपके और अनीस पठान के बिजनेस डीलिंग के बारे में। मैंने उसे कुछ नहीं बताया सब, लेकिन मुझे लगता है कुछ तो गड़बड़ है। क्या हुआ? सब कुछ ठीक नहीं है। सब कुछ ठीक नहीं है। Surely God is good to the upright, to those who are pure in heart. But as for me, my feet almost stumbled. I nearly lost my foothold. For I was envious of the arrogant when I saw them prosper in their wickedness. For they suffer no pain, and they are strong and sound of body, free from troubles common to mortals. They are not stricken by human ills. That is why pride becomes their necklace and violence the robe that covers them. Malice flows out from their pampered fatness. Evil oozes from their corrupt minds. They scoff and speak with malice, and in their arrogance they threaten oppression. Their mouths claim heaven for themselves, and their tongues take control of the earth. People, therefore, look up to them and lap up every word they utter. How will God ever find out, they say? Is everything known to the Most High? Such are the wicked, always carefree, while they rake in riches. In vain I have kept my heart clean and washed my hands in innocence. Good to see you, sir. मुझे तो लगा कि आप दोबारा मिलेंगे ही नहीं। Drink? Hey, thanks. अरे, sir. मालूम है आप हमें उतना पसंद नहीं करते, पर एक ड्रिंक शेयर करेंगे तो हमें लगेगा कि आपने हमें माफ कर दिया। हाँ नहीं, रियली थैंक यू। बोलिए कैसा ना हुआ। मिस्टर घोष, एक्चुअली हाँ बोलिए। मुझे शायद ध्यान नहीं आना चाहिए था। आई एम सॉरी, मैंने आपको डिस्टर्ब किया। मैं चलता हूँ। जॉन साहब, मिस्टर घोष, आपका प्रपोजल मंजूर है मुझे, लेकिन बदले में मुझे आपसे कुछ चाहिए। ब्यूटिफुल कार, कितने की दे रहे मूसा? अबे साले बहन चोद, मादर चोद, खोल मेरे को। ख्वाब देखता है क्या मूसा? कभी तूने ऐसा ख्वाब देखा है जिसमें तू भाग रहा है, भाग रहा है, भाग रहा है, और अचानक भाग नहीं पा रहा है? देख गौतम, तू यह अच्छा नहीं कर रहा है। अच्छा? पर तू फिक्र मत कर मूसा,
तेरे को ये ख्वाब दोबारा नहीं आएगा, क्योंकि मेरे मुंह पे अगर किसी का खून लग जाता है तो वो ख्वाब देखने के लायक नहीं रहता। खान साहब से तेरे को ये गद्दारी बहुत भारी पड़ेगा। अबे साले, लावारिस कुत्ता भी दो बोटी खाने के बाद जिंदगी भर वफादार रहता है। सारा खून में भी नमक ज्यादा। कुत्ता कुत्ता ही रहता है, चाहे कितना ही वफादार हो जाए, मालिक नहीं बनता। सलाम वालेकुम गौतम साहब, अनीस पठान दुबई से। काम की बात कर। आपकी इसी बात का तो मैं फैन हूं। एजी ग्रुप से डील फाइनल है और पैसा भी रेडी है, बस एक बार आप वो कैसा ब्लैंका डॉक्यूमेंट्स दे लो, फिर खान की गर्दन मेरे हाथों में और अल हुनैन की गद्दी एजी ग्रुप के पास, और आपके पास पूरे 40 करोड़ रुपए। चालीस नहीं, 50। 50? डील तो 40 की थी गौतम साहब। डील तो नहीं, मैं फाइनल कर रहा हूं। 50। डील डन। तुझे क्या लगता है वो डॉक्यूमेंट्स बैंक में होंगे? तुम्हारा काम तो मैंने कर दिया, आई होप अब मेरा काम भी जल्दी हो जाएगा। गुड नाइट जॉन। काम की चीज तो भूल गया, गिन लो। नहीं कोई जरूरत नहीं है। नहीं, पूरे 10 लाख हैं। थैंक यू एंड डोंट वरी, ये बात हम दोनों के बीच ही रहेगी, बस मेरा काम हो जाना चाहिए। हो जाएगा। थैंक यू। आपका लॉकर नंबर 216। क्या वैल्यूबल्स थे आपके लॉकर में? सिर्फ कुछ डॉक्यूमेंट्स, प्रॉपर्टी रिलेटेड। They were kept in a file.
फाइल का कलर क्या था? फाइल पे कुछ लिखा था? ब्राउन कलर फाइल, कासाब्लांका। ठीक है, आप उस रिक्लेम रूम में जाइए और कलेक्ट कर लीजिए। मैम आप यहाँ बैठिए, आई विल जस्ट चेक। टेक योर बिलॉन्गिंग्स। प्रॉब्लम है क्या? डिपार्टमेंट के बाहर होना चाहिए, देखो तेरी कीमत मिल जाएगी। अभी देखना आप शिंदे का टैलेंट। गौतम, जितनी जल्दी हो सके हमको इस शहर से निकल जाना चाहिए, हो सके तो इस देश से। चलो लेट्स लीव, लेट्स गो एनीवेयर, लेट्स गो टू दुबई, सिंगापुर, एनीवेयर वी। पहले की खान साहब को पता चले चल यहाँ से भाग चलते हैं। जितना भी पैसा हमारे पास है हम उसे जिंदगी भर आराम से रह सकते हैं। कब तक भागेंगे? अंडरस्टैंड दिस, पूरी फाइल वैसी की वैसी है, सिर्फ पेपर्स मिसिंग है। कोई तो है जो मुझे फंसाना चाहता है, लेकिन ये नया दुश्मन है कौन, मुझे पता लगाना है। बस एक चीज याद रखना, मैं तुम्हें मरते हुए नहीं देख सकती। बोल शफीक। खान बाबा तुम्हें याद कर रहे हैं गौतम, जरूरी बात करनी है, जल्दी घर पहुंचो। मैं आ रहा हूं। कहीं खान साहब को तो कोई शक नहीं हुआ? हेलो, नाथ सुन रहे हैं? 10 मिनट लगेंगे अभी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद والمهديين وسلم تسليما كثيرا. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق إذا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. جاء
جاننا بعضكم بعضا في الدنيا فتسلكون وكان ربك بصيرا. قال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكه او نرى ربنا لقد استكبروا في انفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكه لا بشرى يومئذ للمؤمنين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء. रात को आप इस तरह खुदकुशी क्यों करते हैं? खुदकुशी नहीं, हम तो अपनी मौत को गले लगाते हैं। जिंदगी के साथ जुड़े हुए हर दर्द को हम अपनाते हैं। वैसे जिंदगी और दर्द का बहुत करीब का रिश्ता है और इस दर्द से कोई बच नहीं सकता। दर्द हमें नहीं, हम दर्द को चुनते हैं खान साहब। याद है वो दिन गौतम, जब तुम हमारे पास पहली बार मदद के लिए आए थे एक सस्पेंडेड अफसर की हैसियत से? सालों गुजर गए उस दिन को, लेकिन आज भी तुमने अपने गुरूर और अकड़ का लिबास नहीं बदला। उस दिन से लेकर आज तक हमारी भी एक ख्वाहिश रही है कि तुम्हें टूटते हुए देखें, रोते हुए बिलखते हुए देखें, इन आंखों में आग की जगह नमी देखें, तुम्हारे अंदर इंसानियत की एक झलक देखें। नमी इंसान को कमजोर बना देती है खान साहब। कभी कभी यही नमी और दर्द इंसान की रूहानी ताकत को बढ़ाता है, उसे खुदा के करीब पहुंचाता है। मैं किसी खुदा को नहीं मानता। खुदा को माना नहीं जाना जाता है मियां। मैं अपने अलावा किसी को जानना नहीं चाहता। मेरे लिए मैं ही मेरा खुदा हूं। आजकल अनीस से बहुत मिल रहे हो तुम। धंधा है कहां साहब? अनीस के अब्बू और चचा हमारे धंधे का मैल थे, गद्दार थे। हमें नहीं मार सके तो हमारे सारे खानदान को मार दिया। बहुत खून बहाना पड़ा हमें, औरतों और बच्चों के अलावा हमने किसी को नहीं बख्शा। ये नामुराद उन्हीं बच्चों में से एक है और अब ये बच्चा हमारे दुबई के इन्वेस्टर्स को धमकी दे रहा है। उन्हें कोई तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए, वो धंधा हमारे भरोसे कर रहे हैं। बेहतर यही होगा कि अनीस इस बात को समझ जाए और खून ना बहाने की कसम खाई हमने। जाओ और समझाओ उसको। कोशिश करता हूं खान साहब। हमारे वालिद कहा करते थे, अगर किसी की जिंदगी का बोझ बढ़ाना हो तो अपना पूरा एतबार उसके कंधों पर डाल दो। कैसाब्लांका एस्टेट्स के प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट्स देखना चाहता हूं प्लीज। एक एप्लीकेशन लिखकर दीजिए,
अथॉरिटी से सिग्नेचर करवाइए, फिर मिल जाएगा। प्रोसीजर है, दो हफ्ते लगेंगे। दो हफ्ते? हो सकता है चार भी लग जाए। सुरेश, चाय बोला था ना, जल्दी ला। अरे ये लगता है आपका एनवलप गिर गया था। हाँ? अच्छा, इसे तो मैं कब से ढूंढ रहा था। कैसा ब्लैंक स्टेट, कैसा ब्लैंक स्टेट, कैसा ब्लैंक स्टेट, कैसा ब्लैंक, ये रही कैसा ब्लैंक स्टेट। ये लो फाइल, जल्दी करना, बड़ी साहब के आने का टाइम हो गया। हाँ? उन्होंने चोरी में वो मनोरी में मिली, इंक्वायरी की तो पता लगा वो गाड़ी भी चोरी की है। अब मुंबई में जितने भी लोग चोरी की गाड़ियों का धंधा करते हैं उनमें से ज्यादातर लोगों की पूछताछ हो चुकी है, सिर्फ दो लोग बाकी हैं। वो लोग जैसे ही मिलेंगे अपने को लीड मिल जाएगा। आप चिंता ना करें सर, इन्फॉर्मर्स लगे हैं। क्या नाम है उन दोनों का? यादव और जमील। एक बायकला का खिलाड़ी है और एक मालवानी का। Are you okay? Yeah. खान साहब को कहीं शक तो नहीं हुआ? नहीं। I want to see you now. अभी नहीं, मैं थोड़ा लेट आऊंगा। अच्छा, जानते हो मैं कहां हूं? टेरेस पे, और यहां से हर एक चीज बहुत छोटी दिखती है। तो कूद जाओ, एक बार नहीं दो बार। हाइट कम है ना टेरेस की? सर मैं क्या बोल रहा हूं कि चिंडे, जल्दी कर, तू तंखा पे नहीं घूस पे काम कर रहा है। Take my baby away. Come on. Mera bachcha reh gaya wahan pe. It's okay. Gautam, is it that difficult to have a family? रात बहुत हो गई, सो जाओ। मेरी माँ का एक सपना था कि उसकी भी एक फैमिली हो, लेकिन वो सपना कभी पूरा नहीं हुआ। वो सपना सपना ही रह गया। वो मर गई,
लेकिन वो सपना मुझे दे गई और अभी मेरा सपना भी कभी पूरा नहीं होगा, कभी नहीं, कभी नहीं। अस्सलाम वालेकुम गौतम साहब। तेरे को मना किया था ना यहाँ पे आने के लिए। क्या करेगा गौतम साहब, आना पड़ा। आजकल आप हमारा फोन भी नहीं उठाते। जल्दी बोल। कैसे ब्लैंकेट डॉक्यूमेंट्स? एजी ग्रुप एक हफ्ते से रोकड़ा लिए बैठा है। खुदा कसम तुम्हारा नाम नहीं उछलेगा। बस एक बार वो डॉक्यूमेंट्स मुझे मिल जाए तो कैसा ब्लैंक का प्रोजेक्ट अपना, सिर्फ मैं और एजी ग्रुप। अल हुनैन और खान साहब सब नाचेंगे मेरे इशारों पे, वो भी नंगा। सिकंदर हयात खान को तो भी सड़क पे मारूंगा। ये सब आपके हाथ में है गौतम साहब। तेरे को डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे। कब? एक हफ्ते में। ठीक है, जब इतने दिन रुक सकता हो तो 7 दिन और सही। सात दिन बाद फोन करूंगा, तुम्हें नहीं सिकंदर हयात खान को। खुदा हाफिज। शिंदे, तेरी उम्र कितनी है? क्या सर? उम्र कितनी है तेरी भोसड़ी की, जल्दी बोल। 40 है सर। उतने ही घंटे हैं तेरे पास रॉबर्स ढूंढने के लिए। हेलो अंकल। अंकल ये रहा उस स्टेट ओनर का फोन नंबर। उनका नाम है प्रियंक दुबे और आजकल पुणे में रहते हैं। थैंक यू अंकल। बस कुछ मत बोलो। आई हेट यू, यू नो दैट, क्योंकि तुम्हारी वजह से उसने मुझसे झूठ बोला। एंड सी व्हाट हैपेंड, एंड आई हेट यू क्योंकि वो मुझसे ज्यादा तुम्हें चाहती थी। कभी कभी लगता है मैं तो उसे जानता ही नहीं था। आप नहीं जानते थे उसे अंकल। आपको क्या लगता है मुझे उसकी मौत का कोई अफसोस नहीं है? शी मेंट एवरीथिंग टू मी and music meant everything to her, not your bloody football. वो सिर्फ आपकी खुशी के लिए खेलती थी, क्योंकि उसे अपने सपनों से ज्यादा आपके सपने पूरे करने थे। एंड दैट्स द ट्रूथ अंकल। अंकल
selfish tha main. I didn't realize she was doing all this because she felt she owed it to me. Now it's my turn. अब मेरी बारी है, सबको चुकाना पड़ेगा। I'll make sure everybody pays for this. क्या बात है, वाह। आज पहली बार जिंदगी में पता लगा कि खामोशी कितनी खूबसूरत चीज होती है। क्या बात है सिंधे साहब, इतनी दूर कैसे आना हुआ? आना पड़ता है यार, अच्छे लोगों के पास आना पड़ता है। और दुनिया में अच्छे लोग रही कितने गए हैं, एक हैं बाबा रामदेव और एक आप। सीधा सीधा बोलो ना साहब, क्या बात है? रॉयल सिटीजन बैंक की रॉबरी के बारे में तेरे को क्या मालूम है? क्या रोबरी साहब, मुझे कुछ नहीं मालूम। देख, पर्सनली मेरे को झूठ से कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको है। किसको? कुछ लोग तेरे पास एक बैंक रॉबरी का प्लान लेके आते हैं, तू उनके साथ जाने से साफ साफ मना कर देता है, लेकिन उनको अपने पुराने साथी यादव से चोरी की वैन दिलवाता है, अपने खुद का ड्रिलिंग मशीन भी देता है। करक जा रहा है, करक जा रहा है लियाकत, तू एकदम, तेरे को कुछ नहीं मालूम। पता था। जल्दी ओबिक्वा। कौन ओबिक्वा? जेल में मुलाकात हुई थी, छोटा मोटा डर सा धंधा करता है, उसने बोला था कि बैंक रॉबरी में उसका साथ दू। मैंने साथ जरूर दिया साहब, मगर मैं चोरी में नहीं था साहब, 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 चोरी में नहीं था साहब। उधर कौन है साहब? साहब मेरा बेटा है। नजर रख रहे इस पे साहब, उसको बोलो ना, मेरा बेटा है साहब, 9 साल का बच्चा है साहब। साहब मेरे साथ काम में साथ में साथ देता है। उसको नहीं साहब, छोटा बच्चा साहब, बुला के साहब, साहब उसे छोड़ दो ना साहब, साहब साहब मेरा बेटा है साहब, साहब रुक जाओ साहब, साहब उसको बोलो ना साहब, साहब आप सुन रहे हो साहब, साहब साहब रुक जाओ ना साहब, साहब मेरी बात सुनो साहब, छोटा एक साहब, नहीं बता सकता। अब उस ओबिक्वा का पता कौन बताएगा? बताता हूं सब, बताता हूं। अनचोत, तू या तेरा बाप? मनोरी जयनगर
क्वार्टर नंबर 72। हाँ सर, क्वार्टर नंबर 72। लियाकत, जब तू जेल गया था तेरी बीवी 4 महीने पेट से थी, ये 9 साल का बच्चा कहां से लेके आ गया तू? क्या मतलब? अरे सर, लियाकत साहब के शौक बड़े नवाबी हैं, इसीलिए तो इनकी बीवी किसी और के साथ लगी हुई थी। इनको छोटे छोटे बच्चों से बड़ा लगाव है। क्या कर दिया सर? सब खत्म हो गया। आप निकलो सर, मैं फिट करके आता हूं सब। इस बच्चे का ख्याल रख। खान बाबा मिलना चाहते हैं। उनको बोल मैं शाम को आता हूँ। खान बाबा मिलना चाहते हैं अभी। कहाँ? मूसा के घर।
क्या है? माल चाहिए। माल? माल? I don't have any mouth. Fuck off. I told you, man, I don't have any stuff. Stop pissing me off. Listen, Liaquat sent me. Liaquat? I've never seen you before. First timer? Yeah. Andaraja. Kaisa hai Liaquat? Acha hai. Kitna maal chahiye? 10 gram. 10 grams, that will cost 40 grand. Okay. Bathroom? New time, I fucking chicken shit. Go there. Al Huren se phone tha. Pichle ek mahine mein. AG Group ne kaafi paisa diya hai isko. Karodon mein. उसका हमारे दुबई इन्वेस्टर्स को धमकी देना, अचानक एजी ग्रुप से हाथ मिलाना, आखिर चाहता क्या है वो? अल हुनैन का बिजनेस राइवल एजी ग्रुप और एजी ग्रुप का मुंबई में सिर्फ एक ही इंटरेस्ट हो सकता है और वो है कासाब्लांका प्रोजेक्ट। मूसा की मौत और कैसाब्लांका, इनका जरूर कोई ताल्लुक है। क्या जवाब दूंगा मैं मूसा की बेवा और उसके बच्चों को? हाँ? पता लगाओ कहां है अनीस। अब मौसम का रुख बदलने वाला है। Are you done? Chape sanika. Jadi yaar. What do you have there? Fucking shit! What the fuck are you? The bank manager. Royal Citizen Bank. What? What the fuck do you want? What do you want? Ah! मेरे घर में कौन था उस दिन? Who was in my house? Who was that bastard in my house? It was Renade. Renade. कहाँ है वो? Where is he? He's in room 13, Saroja Lodge. That is. Please don't kill me. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Please don't kill me. Please don't kill me. I'm sorry. चिंडे, वो भी खुआ मर गया। मुझे लगता है ये लोग एक दूसरे को पैसे के लिए मार रहे हैं। खून भी अभी गर्म है। तू ऐसा कर, मनोरी के चारों तरफ नाकाबंदी लगा दे। अभी
अबे कौन है बे? अबे पानी नहीं निकला मत अचान। अबे कौन है मानसन? सिस्टर। चोद। तेरी बीवी का नाम क्या है? रीटा। लव मैरिज? लव मैरिज। कितने साल हो गए? 5 साल। अरे बच्ची कितने साल की है? 3 साल। क्या नाम रखा है? लवली। अब मैं तेरे को ठोक दूंगा तो तूने सोचा इनका क्या होगा? मेरे पास टाइम नहीं है मैम। या तो तू या वो डिसाइड कर ले। उदय सर चेकनाका के पास में एक फैक्ट्री बंद पड़ी है, सब लोग वहीं मिल जाएंगे आपको। फैमिली सबको नसीब नहीं होती। तांबा तांबा जरा बाहर आइए, लाइसेंस दिखाइए। इट्स ओके। इतनी रात कहाँ से आ रहे हो? एक दोस्त के यहाँ प्रेम मीटिंग थी, क्रिसमस सीजन। इतना लेट जाना पड़ता? सर गाड़ी में कुछ भी नहीं मिला, सिर्फ ये बाइबल है। ठीक है जाने दो सर, आप जा सकते हैं। क्या सर, हम लोग कब से यहाँ वेट कर रहे हैं? ये लोग पता नहीं कहाँ उस पैसे से क्या याशी कर रहे होंगे। तो पुलिस फोर्स क्यों ज्वाइन किया शिंदे? फनी किस्सा है, बचपन में मैंने बच्चन की जंजीर देखी, बड़ी अच्छी लगी मेरे को। बस डिसाइड कर लिया मैंने कि मैं भी एक ऑनेस्ट पुलिस ऑफिसर बनूंगा। कब करप्ट हो गया सर पता ही नहीं चला, और जब पता लगा सोचा चलो यही सही है। लाइफ बड़ी अजीब है सर, एक 3 घंटे की पिक्चर ने मेरी पूरी जिंदगी बदल दी। सर बुरा नहीं मानो तो मैं पूछ सकता हूं आपसे, आपने क्यों ज्वाइन किया?
मेरी कहानी भी कुछ तेरे जैसी ही है। फर्क सिर्फ इतना है कि तेरी जिंदगी बदलने में 3 घंटे लगे, मेरी जिंदगी बदलने में 3 मिनट। It's a pretty bad situation, Prakash. I should explain to you from the beginning. लोनावला से 25 किलोमीटर दूर अबाउट 5 years ago कुछ 8,000 एकड़ की फॉरेस्ट लैंड थी जिसे गवर्नमेंट ने रिक्लासिफाई करके एग्रीकल्चरल लैंड का दर्जा दे दिया। नाउ सून एज दिस हैपेंड, अल हुनैन नाम की एक दुबई बेस्ड रियल एस्टेट फर्म ने सिकंदर हयात खान और ACP गौतम की मदद से 70 जाली किसान खड़े किए, उनके सिग्नेचर लेके 6,000 एकड़ का मालिक बन गया, उसे कैसाब्लांका एस्टेट का नाम दे दिया। This whole thing was a bloody scam, Prakash. ऐसे कोई किसान विसान थे नहीं, ये लोग सिर्फ पेपर पे एग्जिस्ट करते थे। But this bloody thing gets even worse, Prakash. 2 साल पहले वहां पे आग लगी, इसे फायर एक्सीडेंट का नाम देके केस बंद करवा दिया गया। लेकिन सच ये है कि ये आग अल हुनैन ने ही लगवाई थी। And these bastards, ना सिर्फ उन्होंने इंश्योरेंस क्लेम किया, बल्कि जैसे ही इस जगह को अर्बन डेवलपमेंट में शामिल कर दिया गया, कैसाब्लांका टाउनशिप की एक अर्जी मंजूर करवाई। जिन लोगों ने इस फायर एक्सीडेंट के बारे में सवाल उठाया, उनके मुंह बंद कर दिए गए, कुछ के पैसे देकर और जैसे थॉमस जेवियर फायर डिपार्टमेंट चीफ, और कुछ को डरा धमका के जैसे मिस्टर प्रियंक दुबे जिनके एस्टेट पर पर्ल, और ये सारे ट्रांजैक्शंस महालक्ष्मी रियल्टर्स नाम की एक बोगस फर्म के जरिए हुए जिसे अल हुनैन ने ही खड़ा किया था। दिस इज नॉट जस्ट अल हुनैन प्रकाश, सारी स्टेट मशीनरी और ये पूरा सड़ा हुआ खोखला सिस्टम इस स्कैम का हिस्सा है। इस फाइल में स्कैम से जुड़े हुए सब लोगों के नाम है और सारी डिटेल्स, कुछ लीगल और ज्यादा इलीगल ट्रांजैक्शंस के सबूत। लेकिन जान, हम ये सब लेकर पुलिस के पास क्यों नहीं जा रहे हैं? क्योंकि मुझे इंसाफ नहीं, तबाही चाहिए। और कौन कौन जानता है इसके बारे में? मैं और मेरा स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट प्रकाश नायक। दोषी को उसका अकाउंट नंबर दे दो, विल मेक प्रकाश हैप्पी। श्योर। वैसे ये जॉन डे चाहता क्या है? सुनाए उसे इंसाफ नहीं, तबाही चाहिए। जॉन डे। ओबिको और रानाडे दोनों खत्म। अपना अपना हिस्सा लो और कुछ दिनों के लिए शहर से कट लो। एक फंसा, सब फंसेंगे। कुछ पता चला उन दोनों किसने मारा? अरे चिंता ना करो, अभी पता लग जाएगा। हमने तो सोचा तुम्ही ने मारा उनको, उनके पैसे लेकर। बोल, डॉक्यूमेंट्स किधर है? डॉक्यूमेंट्स कौन से? कैसाब्लांका स्टेट। कौन से कैसाब्लांका डॉक्यूमेंट? सर, ये वही कैसाब्लांका स्टेट तो नहीं है जहाँ 2 साल पहले आग लगी थी जिसमें एक लड़की की मौत हो गई थी? हाँ, क्यों? उई साला सर, वही तो। अरे वो उसकी बेटी है, मैनेजर की, बैंक मैनेजर की, जॉन डे सर। मतलब बहनचोद भोसड़ी के पहले कभी बोला? अरे सर, मेरे को क्या मालूम आप कौन सा डॉक्यूमेंट ढूंढ रहे हो? मैंने आपसे पूछा था, आपने बताया ही नहीं, मैं क्या करता? साला, वो बैंक चोर, बैंक मैनेजर, हम सबको ठुकवा दिया।
सही किया ना सर? पैसे बैग में डाल। मारेगा, इंक्वायरी बैठेगी। मैं तेरे चूतिया नहीं हूं जो यहां पे सर्विस रिवॉल्वर लेके आऊंगा। अभी गए नीचे ग्रे जैकेट में। चल अंकल, पहला डॉक्यूमेंट लेते हैं आप, फिर खान बाबा के पास चलेंगे। चल रतन, चल जल्दी कर। चल अंदर बैठ। तो सुन, मेरी बात ध्यान से सुनो। वेक अप एंड लिसन टू मी वेरी केयरफुली। तुम आज रात को हमारे अलीबाग वाले बंगले पर चले जाओ और किसी को मत बताना कि तुम कहां जा रही हो, और किसी का फोन मत उठाओ। प्लीज डू नॉट ड्रिंक, प्लीज। टुनाइट द नाइट, हमें आज रात को शायद यहां से निकलना पड़े। आर यू ओके? पता नहीं। बस यहीं रुको। इधर काहे को रुकवाया है गाड़ी? कागज मेरे दोस्त के पास हैं, यहाँ रहता है। अनवर, साथ में जा रहे इसके। ठीक है भाई, ख्याल रखना। करना।
बस बोल बोल, डॉक्यूमेंट्स कहाँ हैं? बोल बोल साहब, आपका काम हो गया। ये रहे आपके बैंकॉक के टिकट। बैंकॉक उतरते ही मेरा आदमी आपको चाइना के टिकट देगा, फिर चाइना से सीधा बहामास। वहाँ पे ये नोट दिखा दीजिए साहब, आपको आपके माल की डिलीवरी मिल जाएगी। अब सिर्फ तू ही जानता है कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। नसीब वाला है तू। साहब पता क्या, मैं वो जॉन डे शफीक और उसके आदमी पे भारी पड़ गया, बच के निकल गया। शफीक अभी अस्पताल में साहब। करना पड़ा जॉन, नहीं करता तो वो लोग मुझे मार डालते। I had no choice. Associate editor की पोस्ट या मौत। तू सॉरी, तू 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 ही बता मैं क्या करता। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ किसके हाथों पे क्या था।
पांच सालों में अलहुनैन नाम की किसी ऑर्गेनाइजेशन से तुम्हें पूरे 120 करोड़ रुपए मिले हैं, याद है ना? यू वर मेयर ऑफ द सिटी देन। तुम्हारे बैंक अकाउंट का नंबर और उस ट्रांजैक्शन के सारे डॉक्यूमेंट्स मेरे पास हैं। चाहते क्या हो तुम? तुम्हारा बाप जो है उससे मैं मिलना चाहता हूं। नंबर लगा उसका और सुअर की तरह पसीना बहाना बंद करो। मुझसे पहले ऐसे किसी ने बात नहीं की। हर चीज की शुरुआत होती है देशमुख। नंबर लगाओ। नाम भूल गए हो तो याद दिला दूं, सिकंदर हयात खान। कोई खास वजह? कहानी जहां से शुरू हुई थी वहीं खत्म होनी चाहिए। तुम्हारी बेटी की मौत का बहुत अफसोस है हमें। नादानी में हमसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया। हमें तो इल्म भी नहीं था कि वो उस वक्त वहां पर थी। फिर भी आप उसकी मौत के जिम्मेदार हो। तुम्हारी बेटी की मौत हमारी रूह पर हमेशा पूछ बनी रहेगी। काम की बात करें? ठीक है। कब आएगा तेरा पति? प्यार तो करता है ना तुझसे? सही में तुझसे प्यार करता है तो मेरे डॉक्यूमेंट्स मुझे लौटा देगा। सब कुछ कर देते हैं लोग प्यार में, सब कुछ। से भी उतना ही प्यार करते हैं। तो बस तुम नाम है उसका। पागलों की तरह प्यार करती है मुझसे। Your daughter. I'm not.
I'm sorry. हेलो गौतम, यहाँ पे मत आना। कौन है वहाँ? मैं जॉन डे, मैनेजर रॉयल सिटीजन बैंक। तुम्हारे कैसे ब्लैंका के डॉक्यूमेंट्स मेरे पास हैं। देख तबस्सुम को कुछ नहीं होना चाहिए। मैं तेरी बीवी के पास हूँ अस्पताल में, मैं कुछ भी कर सकता हूँ। तुम कुछ नहीं कर सकते और ये तुम भी जानते हो। बात करनी है तो यहाँ आ जाओ। ये सब कुछ करने की वजह थी। तुम्हारे पास बोल, क्या करूं मैं तेरा?
अगर तुम्हारी आग बुझ गई हो तो चले जाओ यहां से, इससे पहले कोई तुम्हें देख ले। काम अभी अधूरा है खान साहब, और वो डॉक्यूमेंट्स आपको कभी मिलने वाले नहीं थे। जितना चैन मुझे आज मिल रहा है, तुम्हें देखकर मुझे आज उतना ही तरस आ रहा है। चलाओ गोली, आजाद कर दो मुझे इस बोझ से, लेकिन तैयार रहो अपनी रूह पर एक नया बोझ डालने के लिए, क्योंकि आज मेरा खात्मा है और तुम्हारी शुरुआत। चला गोली। The Lord is my shepherd, what more do I need? In green pastures he lets me rest, to quiet streams of water he leads me, and revives my failing spirit. He leads me along the right paths, ever true to his name. Even though I walk through the valley of the shadows of death, no harm would I fear, for you are there by my side. With your rod and your staff, you give me comfort. You prepare a banquet for me in the presence of my foes. You anoint my head with oil. My cup is overflowing. Only goodness and kindness will follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever and ever.